A very good morning to all of you and all the students. Welcome to my lectures. This is Vijayat Singh and I am going to discuss with you the Financial Accounting Unit 3rd. The topic is preparation of balance sheet for not-for-profit organization. This is the first session of that preparation of balance sheet. Then I will take another session of particular session. So then this is the first session of this. So let's start with that. First of all, you just understand the balance sheet. What is the balance sheet for the not-for-profit organization? So basically, preparation जब हम करते हैं balance sheet को तो आपको पता आना चाहिए कि इसके लिए क्या हम करते हैं. Basically, I teach you in my second first semester what is the balance sheet in accounting. So basically, यहाँ पर जो है not-for-profit organization is going to prepare balance sheet for the ascertaining the financial position of the organization. Then you just take the preparation of the trial balance sheet as in the same pattern as that of the business entity. As again, business entities mein banata hai, usi type se yahan par bhi balance sheet ko prepare karna hota hai. There is no difference between the balance sheet. So it shows the assets and liabilities at the end of the year. Jo bhi assets and liabilities hai, wo aapki at the end of the year form present karte hai. Assets are shown on right hand side and liabilities on the left hand side. However, there will be a capital fund and general fund in the place of capital and then surplus and deficit as per the income and expenditure account, which is either added or deducted from the capital fund. ठीक है, तो वहाँ पर जो general balance sheet होती है entities में, business entity में, वहाँ capital होती है, यहाँ capital fund और general fund के नाम से दिया गया होता है और उसमें जो भी surplus होता है वो added हो जाता है, जो deficit होती है that will be deducted. ठीक है, तो एज दे मेक जो भी आपको लगता है, देन इट इज आल्सो इन अ कॉमन प्रैक्टिस टू ऐड सम ऑफ द कैपिटलाइज आइटम्स लाइक लेगेसीज, एंट्रेंस फीस एंड लाइफ मेंबरशिप फीस. ठीक है, जो भी कॉमन प्रैक्टिसेस हैं उनको हम यहाँ पर कैपिटलाइज आइटम्स के रूप में देखते हैं और उन सबको यहाँ पर हम जो है बैलेंस शीट में लिखते हैं. तो लेगेसीज है, एंट्रेंस फीस है, लाइफ टाइम मेंबरशिप फी है, डायरेक्टली इन द कैपिटल फंड जो है वो एडिड हो जाती है. ठीक है, देन बिसाइड द कैपिटल एंड जनरल फंड there may be other funds created for the specific purpose. इसके अलावा भी कुछ funds होते हैं जिनको हम create कर सकते हैं balance sheet में for the not for profit organization and to meet out the requirement of the contributors and donors such as building funds, sports funds. Such funds are shown separately in the liabilities side of the balance sheet. ठीक है, then some item is the items it comes necessary to prepare balance sheet as at the end of beginning of the year and in order to find out the opening balance of the capital and general funds. So this will be done. So I hope you understand all these things and I told you that the some item it becomes necessary to prepare balance sheet as at the beginning of the year in order to find out the opening balance of the capital fund and जनरल फंड. ये आपको देखने पड़ेंगे जो भी ओपनिंग कैपिटल फंड हो रही है तो इनिशियल ईयर के. देन अनदर थिंग प्रिपरेशन ऑफ बैलेंस शीट की अगर हम बात करें तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट एंड बैलेंस शीट ऑफ एनपीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम द रिसीप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट. तो अगर हम रिसीप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं ऑन द बेसिस ऑफ रिसीप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट एंड एडिशनल इन्फॉर्मेशन देन वी प्रिपेयर द इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट एंड बैलेंस शीट फॉर द नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. And balance sheet of a not-for-profit organization is certain point are to be kept in mind. जब भी आप बनाएंगे इनको ध्यान रखना है. First, assets appearing in the preceding year balance sheet need to be adjusted for any sale or purchase of the asset made during the year and depreciation provided on the particular asset. ठीक है, तो कोई भी preceding year में कोई भी balance sheet जो आपको दिखाई गई उसमें जो भी एडजस्टेड है उनको दिखाना पड़ेगा. जो भी आपकी परचेज या सेल है वो भी दिखानी पड़ेगी, डेप्रिसिएशन भी दिखेगा. ओनली द एडजस्टमेंट अमाउंट विल बी अपीयर इन बैलेंस शीट ऑफ द करंट ईयर. तो एडजस्टमेंट अमाउंट को ही आपको करंट ईयर में शो करना है. ठीक है, देन इफ एनी एसेट न्यू एसेट की अगर हम बात करें, एनी न्यू एसेट हैज बीन परचेज ड्यूरिंग द ईयर इट विल बी अपीयर ऑन द पेमेंट साइड ऑफ रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट. तो अगर आप देखते हैं कि कहीं पर भी कोई भी न्यू असेट्स आपने देखी है दैट हैज बीन परचेज इन ड्यूरिंग ईयर करंट ईयर में, तो इट विल बी अपीयर ऑन पेमेंट साइड. ये पेमेंट साइड में मिलेगी आपको रिसीप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट के. ठीक है, तो जब हम पेमेंट साइड में रिसीप्ट में पेमेंट अकाउंट देखेंगे तो देयर फ्रॉम इट इट इज टेकन टू बी बैलेंस शीट. फिर उसको बैलेंस शीट के असेट साइड में लेके आना पड़ेगा. दूसरी चीज आपको ध्यान देनी है, तीसरा पॉइंट है, इफ एनी लोन हैज बीन रेज्ड इट विल बी अपीयर ऑन रिसीप्ट साइड. अगर कोई भी लोन आपने रेज किया है तो वो कहाँ होगा,
रिसीप्ट साइड में, रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट के रिसीप्ट साइड में दिया गया होगा, एंड रीपेमेंट ऑन इट्स पेमेंट साइड, जो अगर किसी लोन का रीपेमेंट करेंगे तो वो पेमेंट साइड में दिया गया होगा। तो नेट अमाउंट विल बी शोन ऑन लायबिलिटी साइड, जो भी नेट अमाउंट होगा पेमेंट लोन माइनस रीपेमेंट आप करेंगे तो नेट अमाउंट आपके पास आएगा, दैट विल बी शोन ऑन द लायबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट। जो भी नेट अमाउंट आएगा उसको हम बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में शो करेंगे। एंड इन द सेम मैनर इफ एनी एडवांस हैज बीन मेड टू पर्सन और सम रीपेमेंट हैज बीन मेड बाई अ पर्सन, कोई भी एडवांस अगर हम किसी पर्सन को देते हैं फिर उस पर्सन से उस एडवांस का पेमेंट हमें आता है, रीपेमेंट हमें आता है, तो इट विल बी शोन ऑन द असेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट एट द नेट अमाउंट। तो जो डिफरेंस होगा एडवांस लोन या एडवांस जो भी आपने दिया माइनस रीपेमेंट जो उससे मिला है उसको माइनस कर, जो नेट अमाउंट बचा वो असेट साइड में बैलेंस शीट में आपको दिखाना पड़ेगा। फोर्थ थिंग, आपको फोर्थ थिंग याद रखनी है, एनी एडजस्टमेंट्स मेड रिगार्डिंग एक्सपेंसेस एंड और रिगार्डिंग इनकम सच एज आउटस्टैंडिंग और प्रीपेड विल बी शोन ऑन द बैलेंस शीट। ठीक है, जो भी एडजस्टमेंट होंगी रिगार्डिंग द एक्सपेंसेस और रिगार्डिंग द इनकम्स, ठीक है, एक्सपेंसेस में आउटस्टैंडिंग होती है और इनकम्स में सब प्रीपेड जनरली कहलाती है, तो इनको हम क्या करेंगे बैलेंस शीट में आपको दिखाना पड़ेगा। तो जो भी रिलेटेड है जिस पर्टिकुलर आइटम से उस पर्टिकुलर आइटम्स की हम जो है इनको शो करते हैं, जैसे कि हम जनरल बैलेंस शीट में भी करते हैं। फिफ्थ थिंग है आपको, एनी आइटम ऑफ लाइबिलिटी अपेयरिंग इन प्रीवियस ईयर्स बैलेंस शीट, कोई भी लाइबिलिटी जो पिछले साल के प्रीवियस ईयर में अपियर रही हो इट विल बी शोन एट इट्स नेट वैल्यू, फिर उसको हम नेट वैल्यू पर इस साल दिखाएंगे आफ्टर डिडक्शन फ्रॉम इट्स अमाउंट पेड अगेंस्ट देम। जो भी अमाउंट या डिडक्शन हमने कोई पे कर दी हो उसको करने के बाद जो भी नेट अमाउंट आपका बचता है वो लाइबिलिटी में आपकी यहाँ पर आ जाती है। ठीक है, कोई भी लाइबिलिटी का अमाउंट जो है वो नेट अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा। सिक्स पॉइंट आपको ध्यान रखना है, स्पेशल रिसिप्ट लाइक डोनेशन और फॉर बिल्डिंग, अगर कोई भी डोनेशन फॉर बिल्डिंग मिला है, स्पेशल है नाम लिखा हुआ डोनेशन फॉर बिल्डिंग, विल नॉट बी ट्रीटेड एज इनकम, उसको इनकम नहीं दिखाना है, केवल डोनेशन होगा तो इनकम होगा। डोनेशन फॉर बिल्डिंग, डोनेशन फॉर फर्नीचर, फॉर बुक्स, दैट विल बी नॉट ट्रीटेड एज इनकम एंड इट विल बी शोन ऑन द फंड मींट फॉर अ स्पेशल पर्पज ऑन द लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट। इसको हम लाइबिलिटी साइड में बैलेंस शीट में दिखाएंगे क्योंकि ये स्पेशल पर्पज के लिए आपको मिली है और ये आपकी लाइबिलिटी होती है जब तक इसको पूरा नहीं करते हैं। देन कैपिटल फंड taken from the last balance sheet will be shown after adjusting for current year surplus or deficit. ठीक है, capital fund या general fund जो भी है, capital general fund जो है last balance sheet में जो भी shown किया गया है after deduction या after adjustment जो है वो current year में surplus और deficit के बाद present किया जाएगा। तो ये बहुत सारे points हैं जिनको हमने आपके साथ discuss किया, इनको ध्यान रखना when we when you are going to prepare balance sheet. Then another thing is also there, कुछ चीजें और है preparation में, क्या है, not for profit organization also prepare balance sheet at the end of year. So balance sheet prepared by the NPO is notified is not different from which is prepared for the profit organization. ठीक है, ऐसा नहीं है कि यहाँ कुछ ज्यादा बड़ा अंतर है, जैसा कि हम किसी business organization में या profit organization में balance sheet बनाते हैं उसी type से आपके not for profit organization के लिए भी balance sheet बनाई जाएगी। ठीक है, एंड इट हैज टू साइड्स, असेट साइड एंड लाइबिलिटी साइड, दोनों साइड यहाँ पर भी होती है वहां पर भी होती है। इट हैज ओनली कैपिटल आइटम्स, असेट लाइबिलिटी एंड कैपिटल फंड। ठीक है, यहाँ पर कैपिटल आइटम्स में असेट लाइबिलिटी और कैपिटल आइटम्स फंड होंगे। द ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रिपेयरिंग बैलेंस शीट बाई नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन इज टू शो द फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। अगर हम बात करें इसके ऑब्जेक्टिव की जनरली, तो बैलेंस शीट हम क्यों प्रिपेयर करते हैं, एनपीओ क्यों प्रिपेयर करता है, ताकि ये अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को, स्ट्रेंथ को, साउंडनेस को प्रेजेंट कर सकता है एट द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर, एट द लास्ट डेट ऑफ द फाइनेंशियल ईयर की अगर हम बात करें तो उस डेट में ये अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को, स्ट्रेंथ, स्टेबिलिटी, साउंडनेस को प्रेजेंट कर सकता है। वन इंपॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग द प्रिपेयरिंग बैलेंस शीट इज दैट बिफोर प्रिपेयरिंग इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट एंड बैलेंस शीट यू आर गोइंग फॉर Not for profit organization for the current year. ठीक है, तो यहाँ important thing आपको ध्यान रखना है regarding preparation of balance sheet is that सबसे पहले income expenditure और account and balance sheet को बनाने से पहले current year का data आपके पास होना चाहिए। Capital reserve, general fund, capital general fund carried forward from last year should be considered. जो भी last year का capital general fund है उसको consider किया जाएगा और यहाँ पर लाया जाता है current year में।
Beside this, other item of liabilities and assets carried from the last year are to be need to be adjusted. For this, balance sheet of the previous year will be drawn with the help of the information. तो इस तरह से बहुत सारी चीजें हैं जिनको हम देख सकते हैं और जो information है वो present की जा सकते हैं. Then this is a performa of balance sheet. यहाँ पर बैलेंस शीट का परफॉर्मा है जिसको आपके सामने प्रेजेंट किया जा रहा है. इस टाइप की बैलेंस शीट होगी. सबसे ऊपर टॉप में लिखेंगे बैलेंस शीट ऑफ पार्टिकुलर फर्म का नाम लिखेंगे एज ऑन 31 मार्च या 1 दिसंबर जो भी है आपकी लायबिलिटी साइड अमाउंट देन असेट साइड एंड अमाउंट. तो लायबिलिटी साइड में क्या क्या लिखना है आप देख रहे हैं यहाँ पर. सबसे पहले आपको लिखना है कैपिटल फंड. ठीक है, कैपिटल फंड का ओपनिंग बैलेंस इसको हम कह सकते हैं या जो भी पिछले साल से यहाँ आता है वो यहाँ आ जाता है. एड सरप्लस, अगर सरप्लस है तो ऐड हो जाएगा, नहीं है तो लेस डेफिसिट, अगर डेफिसिट है तो डेफिसिट लेस होएगा. देन ऐड कैपिटलाइज इनकम ऑफ द करंट ईयर ऑफ द अकाउंट. जो कैपिटलाइज इनकम है जिनको हम लाइक जो है डोनेशन ऑफ फॉर द बिल्डिंग वगैरह इस टाइप की चीजें हो सकती है उनको हम लिख सकते हैं. लेगेसीज आती है उसके बाद. ठीक है, ऐड कर देंगे. ऐड करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो बाहर आ जाएगा. ठीक है, ओपनिंग बैलेंस प्लस ये करते हैं यहाँ पर हम लिख देंगे. देन लेगेसी आपकी आ जाएगी. देन एंट्रेंस फी आपके आ जाएंगे. लाइफ टाइम मेंबरशिप फी आपकी यहाँ आ जाएगी अगर है. क्लोजिंग बैलेंस है कोई तो वो यहाँ आ जाएगा किसी का भी जो क्लोजिंग बैलेंस है. स्पेशल फंड डोनेशन है कोई लाइक प्रीवियस बैलेंस इफ एनी कोई अगर है प्रीवियस बैलेंस डोनेशन से संबंधित तो एड रिसीव्ड फॉर दैम ड्यूरिंग द पीरियड. इस पर्टिकुलर में आपने को कितना मिला है पिछले साल का लिखेंगे उसमें फिर ऐड कर देंगे. ऐड इनकम अर्न ऑन फंड एंड डोनेशन इन्वेस्टमेंट. कोई इनकम है जैसे इंटरेस्ट वगैरह आपने इन्वेस्टमेंट पे अर्न किया था वो यहाँ आ जाएगा. लेस एक्सपेंसेस पेड आउट फॉर द फंड एंड डोनेशन. और फिर जो भी इस डोनेशन पे जो भी एक्सपेंसेस पेड आउट हुए या डोनेशन तो नेट बैलेंस जो होगा वो आपका यहाँ पर आएगा. ठीक है, तो क्लोजिंग बैलेंस या जो सरप्लस डोनेशन है देन नेट बैलेंसेस आपका यहाँ पर मिल जाएगा इन सबको एड और सब्ट्रैक्ट करने के बाद. देन क्रेडिटर्स फॉर परचेज, अगर कोई परचेज सामान आपने किया तो क्रेडिटर्स फॉर परचेज होंगे एंड और सरप्लस बैंक ओवरड्राफ्ट यहाँ पर आ जाएगा. क्रेडिटर्स फॉर सरप्लस एंड और सरप्लस सप्लाईज, सप्लाईज जो होती है उस परचेज सप्लायर्स के लिए जो भी क्रेडिट्स क्रिएट होते हैं उनको यहाँ लिखते हैं. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अगर कोई है तो बैंक ओवरड्राफ्ट एक्सपेंसेस लाइक इनकम रिसीव्ड इन एडवांस है तो वो ही आएगा. ठीक है, तो कोई भी खर्चे जो इनकम है इनकम एक्सपेंसेस के लिए ठीक है तो इनकम रिसीव्ड इन एडवांस है तो वो यहाँ आ जाएगा. देन असेट साइड में कैश इन हैंड और कैश एट बैंक का जो बैलेंस है वो यहाँ पर आता है क्लोजिंग बैलेंस. आउटस्टैंडिंग इनकम अगर कोई है किसी से संबंधित वो यहाँ आ जाएगी. प्रीपेड वगैरह प्रीपेड एक्सपेंसेस हैं ये आपके क्या स्टॉक ऑफ कंज्यूमेबल आइटम्स हैं जो भी कंज्यूमेबल आइटम्स हैं प्रीवियस बैलेंस आप लिखेंगे. एड परचेज इन द करंट ईयर और लेस वैल्यू कंज्यूम ड्यूरिंग द ईयर जो भी आपने कंज्यूम किया उसको लेस करेंगे. देन प्रीवियस बैलेंस आप यहाँ लिख देंगे. एड परचेज इन द करंट ईयर फिर करंट ईयर का जो भी बैलेंस है परचेज इन द करंट ईयर जो भी आपने किया वो यहाँ आ जाएगा. लेस बुक वैल्यू ऑफ असेट सोल्ड और डिस्पोज जो कोई भी बुक वैल्यू है ऑफ असेट जो है जिस डिस्पोज आपने किए वो यहाँ आ जाएगा. तो क्लोजिंग बैलेंस देन इट इज है. तो दिस इज ऑल अबाउट दैट पर्टिकुलर सेशन. सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस थिंग. सो थैंक यू वेरी मच. आई होप यू अंडरस्टैंड.